सत श्री अकाल जी। मैं गुरप्रीत दबड़ी खाना। दोस्तों अज इस वीडियो राही मैं तुहाडे नाल साझा करन लगा सुक्की बलगम वाली जां किसी भी प्रकार की खंघ तो निजात दिवाउण वाला बेहद कारगर अजमाया होया सफल अते जबरदस्त आयुर्वेदिक उपाय मेरे नाल ये उपाय साझा किया वैद जसवंत सिंह जी लुधियाने वालियां ने ते उन्हां दा मैं शुक्रगुजार हाँ कि उन्होंने मैनू ये इजाज़त भी दी कि ये उपाय मैं आप सब नाल भी अपने इस प्लेटफार्म तो साझा करा। सो दोस्तों इस तो पहला कि मैं नुस्खा तुहाडे नाल साझा करा तुसी वीडियो नूं करियो वध तो वध शेयर ताकि वध तो वध लोकां नूं इसका फ़ायदा मिल सके। अपने यूट्यूब चैनल नैचुरल फार्मिंग कुदरती खेती नूं कर लो सबसक्राइब, बैल आइकॉन ते कर दो क्लिक ते नाल ही अपने फेसबुक पेज नैचुरल फार्मिंग गुरप्रीत दबड़ी खाना नूं भी लाइक शेयर फॉलो अते रिकमेंड जरूर कर देना। सो दोस्तों नोट करो नुस्खा 200 ml पानी दे विच पौना चमच चाह पत्ती, अद्धा चमच अजवाइन अते 1 चमच गुड़ जां खंड जो भी तुहाडे घरे उपलब्ध है यह सारा कुछ मिक्स करके इनू उदों तक उबालो जदों तक पानी उबल के 150 ml नहीं रह जाता। जदों पानी उबल के 150 ml रह गया इनू तुसी भुन के इहदा जिहड़ा हैगा सेवन करना गर्म गर्म दा 24 घंटिਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 4 ਵਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲੀ ਚਾਹ ਬਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਸੇਵਨ ਕਰਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੇਵਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 3 ਘੰਟਿਆਂ ਤੱਕ ਹੋਰ ਕੁਝ ਆਪਾਂ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੇ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਚ ਆ ਜਾਏਗਾ 4 ਵਾਰ ਸੇਵਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਖੰਘ ਚਾਹੇ ਉਹ ਸੁੱਕੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਬਲਗਮ ਵਾਲੀ ਹੈ ਕਿਸੇ भी तरह की खंघ है ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ 70% निजात मिल गई है तो अगले 24 घंटिਆਂ ਦੇ अंदर अंदर ਤੁਹਾਨੂੰ 100% निजात इस उपाय ਨੂੰ ਵਰਤਣ ਨਾਲ मिलेगी। यह दावा है वैद जसवंत सिंह जी लुधियाने वालियां ਦਾ। तो दोस्तों मेरा भी ये मनना है कि इन्हां दिनां दे विच जिहड़ी सानूं खंघ वगैरह हुंदी है सुक्की होवे जां बलगम वाली वो बहुत वड्डी परेशानी का सबब बनती है तो अनेकों ही प्रकार दीयां एंटीबायोटिक्स जिहड़ियां हैगियां डॉक्टरां तो सानूं मड़ दित्तियां जांदियां असीं वो खाने आ उन्हां दा साडे लिवर ते साडे गुरदियां ते भी मारू असर हुंदा है। तो यह जिहड़ा नुक्ता हैगा उपाय हैगा नुस्खा हैगा ये साडे घर दे विच उन्हां ही चीज़ां नूं इस्तेमाल करके बनाया गया जिहड़ियां साडी रोज़मर्रा दी जिंदगी दे विच साडे काम आउंदियां। चाह असीं पीने ही आ इस चाह दे विच दुध नहीं पाया बस तो इहदा मतलब हैगा कि ये जिहड़ा नुस्खा हैगा जे आपां इहनूं इहदा सेवन करते हैं तो इहदा साडे शरीर के उत्ते कोई मारू असर जां साइड इफैक्ट नहीं आएगा। तो जिहड़ी साडी खंघ जे इस नुक्ते नूं वरतण नाल खत्म होंदी है चाहे सुक्की होवे चाहे बलगम वाली तो इदों वधिया होर की हो सकता है। सो दोस्तों यह जिहड़ा नुक्ता हैगा वध तो वध लोकां तक पुजदा करना तुहाडी जिम्मेदारी है। मैनू वैद जी अपने इसे यूट्यूब चैनल राही मिले तो उन्होंने मेरे नाल संपर्क किया मैनू ये नुस्खा दस्सिया तो मैं ये नुस्खा तुहाडे नाल साझा करता। हुण अगे वध तो वध लोकां तक किवें पहुँचेगा ये तुसीं जाणो तुहाडा काम जाणे। सो वीडियो नूं करियो वध तो वध शेयर चैनल नूं कर लो सबसक्राइब बैल आइकॉन ते कर दो क्लिक ते नाल ही अपने फेसबुक पेज नैचुरल फार्मिंग गुरप्रीत दबड़ी खाना नूं भी लाइक शेयर फॉलो अते रिकमेंड जरूर कर लेना। अज लई इन्ना ही। तुहाडा सारिआं दा बहुत बहुत धन्नवाद। सत श्री अकाल।